26 तरीक तो पहले दिन तो ही लंगर महाराज का किस किस चीज़ की सेवा चल रही है? तो पकौड़े आ जी, जलेबियाँ, मंचूरियन, नूडल्स, गजरेला, कस्टर्ड, होर कई तरह दियाँ जड़ियाँ चीज़ें इतने तैयार होंगे संगत वास्ते जोड़े दूरों दूरों अपने किसान भीर आए हुए हैं जी। ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ ਇਹ। ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਵੀ ਉਸ ਮਹਾਨ ਜੋ ਅੱਜ ਆ ਜੱਗ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀ ਕਿਸਾਨੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਘਰ ਸੇਵਾ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦਿੰਦੇ, ਪਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ। ਆਪਣਾ ਉਪਰਾਲਾ, ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ, ਪ੍ਰਬੰਧ ਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦਵਾਈ ਬੂਟੀ ਦਾ, ਟੁੱਥਪੇਸਟ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇਲ ਜਿਹੜੇ ਡੇਲੀ ਵਰਤਨ ਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਆ। ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਫਤਿਹ ਦਾ ਬੋਰਡ ਲੱਗਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੋ ਵੀ ਲੋੜੀਂਦਾ ਸਮਾਨ ਹੈਗਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਉਹ ਇਹ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਇੰਨੇ ਭਰਾ, ਕੋਈ ਦੁੱਧ ਲਿਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਲੱਸੀਆਂ ਲਿਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਚਾਹ ਚੜਿਆ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾ ਆਇਆ ਵੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਾਨ ਇੱਕ ਜਿੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਵੇਂ ਦੋ ਭਰਾ ਇਕੱਠੇ ਕਿਸੇ ਲਈ ਲੜਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮਤਲਬ ਵੀਰਾ ਜੇ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਪੈ ਗਈ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਂ, ਸੋ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ NRI ਵੀਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਇੱਥੇ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਖਟਕੜ ਕਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਬਾ ਜਸਦੀਪ ਸਿੰਘ ਵੀ ਆਪਣੇ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਲੋਕਨਾ ਟੀਮ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਕਿੰਨੀ ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਆਏ ਜੀ 26 ਤਰੀਕ ਦੇ, 26 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਲੰਗਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ। ਕਿਸ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ? ਅਤੇ ਪਕੌੜੇ ਆ ਜੀ, ਜਲੇਬੀਆਂ, ਮਨਚੂਰੀਅਨ, ਨੂਡਲਸ, ਗਜਰੇਲਾ, ਕਸਟਰਡ, ਹੋਰ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕੰਬਲ ਵਗੈਰਾ ਵੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਸੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੰਬਲ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵੰਡ ਰਹੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ 5000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕੰਬਲ ਦੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਠੰਡ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੰਬਲ ਵੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਏ ਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ? ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਜੀ 20 ਜਣੇ ਆ ਜੀ। 20 ਜਣਿਆਂ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕਰ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਪਹਿਲੇ 20 ਦਿਨ ਆਏ ਬਾਬਾ ਜਸਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਖਾਣੇ ਵੀ ਗਿਣਾਏ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਰੀਬ 5000 ਕੰਬਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜਸਦੀਪ ਸਿੰਘ ਵੰਡ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੁਰਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ, ਜੋ ਕਿਲਾ ਰਾਏਪੁਰ ਖੇਡਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਗਰੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਗਰੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਬਾਬਾ ਜਸਦੀਪ ਸਿੰਘ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਆਏ ਹੋ ਇੱਥੇ, ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਬਾਬਾ ਜਸਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਜੀ ਖਟਕੜ ਕਲਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਨਗਰ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਰਾ ਆਪਣਾ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ ਇਹ। ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਵੀ ਉਸ ਮਹਾਨ ਜੋ ਅੱਜ ਆ ਜੱਗ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀ ਕਿਸਾਨੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਪਦੀ ਸੇਵਾ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠ ਕੇ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਜੀ, ਬੜਾ ਨਿੱਘ ਮਾਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦਿਖਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਘਰ ਸੇਵਾ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦਾਨੀ ਸੱਜਣ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਆ।
पर एक ऐसी संस्था जिहड़ी इन्हां ने किसी तो पैसा नहीं मंगिया, किसी नूं इन्हां ने टैलीफोन नहीं करिया, अपना उपराला अपनी टीम है इन्हां दी जिहड़ी ये सारी चीज़ नूं सिस्टम नूं प्रबंध नूं लगातार जिद्दां दा संघर्ष चल रहा इह चला रही है। और इत्थे बिस्तरे वाले नूं बिस्तरा मिलदा, कंबल वाले नूं कंबल मिलदा, खाण वाले नूं रोटी मिलदी आ, चाह पकौड़े ब्रैडा। तो जिहड़ा गोदी मीडिया इक साडे ते तवा लाउंदा कि देखो जी किहड़े किसान, ये तां पीजे खांदे ने, ये तां पिन्नियां खांदे ने, इत्थे पीजे वी मिलदे आ, पिन्नियां वी मिलदियां, सब कुछ मिलदे आ। असीं रज्जा पुज्जा पंजाब है, भुखा नंगा नहीं। इह सेंटर चाहुंदा कि भुखा नंगा हो जाए। उहनां नूं तकलीफ तां इस गल दी आ कि वी इह रोटी खांदे क्यों ने। सो इह बाबा जी इत्थे लगातार चला रहे ने, कबड्डी दे प्लेयर ने, कबड्डी दीआं टीमां ने इहनां कोल, मुंडे अपने उत्साह नाल लगे ने, दिन रात लगे आ। बाहर दोनों पासे ट्रक खड़े ने, जिन्हें किसी ने सौना, सौण का भी प्रबंध आ, बिस्तर का भी प्रबंध आ, दवाई बूटी का, टुथपेस्ट तो लैके तेल जिहड़े डेली वरतन दी आ इत्थे बंदे नूं चीज़ां की लोड़ आ, इन्हां कोल सारा प्रबंध आ। देखो तुसीं हर मैदान फतेह का बोर्ड लग्या ते इहदे विच तुसीं इन्होंने लाए ने, बारह बूथ लाए ने, इत्थे हर चीज़ अवेलेबल आ। इस तो अलावा भाई जे कोई बंदा आके इन्हों कह दा कि जी साडी हैल्प चाहिए आ, पानी चाहिए, फलाना चाहिए, किसी चीज़ की ना नहीं। सो ये पता नहीं यह जी होर किन्ने जिहड़े वीर ने यह जी सेवा इत्थे चला रहे हैं। सो इन्हां कोल बह के सेवा का जिहड़ा इन्हां दा जज्बा उहनूं असीं सलूट करदे हां। भाई साहब साडे नाल मौजूद ने जिहड़े बाबा जी दे पिंड तों ने, खटखट कलां उहनां नाल गल्लबात करदे हां। भाई साहब स्वागत है तुहाडा। धन्नवाद जी, धन्नवाद। भाई जी एक किवें देखदे हो सेवा नूं, जिस तरीके दे नाल इत्थे लगातार सेवा चल रही है तुहाडे पिंड दे वल्लों बाबा जसदीप सिंह दे वल्लों? इह तां बाबा जसदीप सिंह हुणी झंडा जी वाले आ, इन्हों का उत्थे बड़ा बहुत बड़ा स्थान आ। भगत सिंह का पिंड पैंदा, इन्हां ते बहुत मेहर आ। इन्हां ने पहले दिन तो किसानी के हक में अपनी सारी टीम नूं लिया के ते सेवा शुरू की, जिहदे विच वे जो भी लड़िंदा समान हैगा किसानां नूं जिस चीज़ की लोड़ आ वह ये प्रोवाइड करते आ, कंबल, रजाइयां, गद्दे, बाकी खाण पीण लई चाह पकौड़े सारा दिन चलता, अलग अलग तरह के जिहड़े आ डिशां वह बना के असीं सारयां नूं सर्व करते हैं। बाकी जसदीप सिंह हुणी जे कोई आंदा किसी नूं डीजल की लोड़ आ, तेल मुक जाए या किसी नूं आण च कोई प्रॉब्लम हुंदी आ, पैसे नहीं यूटिलाइज कर सकता, उहनूं वी इत्थे लिआउण दा प्रबंध कीता सी अपने एरिए चों। बाकी उहनां दा इत्थे रहिण दा बंदोबस्त पूरा कीता है। हाले तक किन्ने दे करीब खर्चा जिहड़ा आ चुक्या? इह तां जी अपना जिहड़ा खर्चा रोज़ दा लख डेढ़ लख रुपया खर्चा जिहड़ा हैगा रोज़ दा अपना आउंदा जी, उहदे हिसाब नाल जिन्नी वी संगत इत्थे आउंदी आ, चाह पकौड़े छकदी, पाणी हैगा जी, सारा कुछ सानूं, कुछ संगतां दे भी जांदियां, कुछ सानूं आप लिआउणा पैंदा, फिर भी साडा लख डेढ़ लख दे करीब खर्चा रोज़ दा हुंदा ही है जी। साडे नाल जिहड़े गुरसंदीप गरेवाल मौजूद ने, उह कुछ ना कुछ पढ़दे रहिंदे ने, काफ़ी नॉलेज भी रखदे ने। जिहड़ियां पटीशनां पईआं सीगीआं किसान अंदोलन दे उप्पर उहदे नाल रिलेटड भी काफ़ी इह नॉलेज रखदे ने, गल्लबात करदे आं। जिहड़ी पटीशनां पईआं होईआं सीगीआं किसान अंदोलन दे कुछ खिलाफ़ पईआं, कुछ हक दे विच वी पईआं, तुसीं उह खिलाफ़ पटीशन जिहड़ी पाई गई सी उहदे नाल रिलेटड तुसीं गल्लबात काफ़ी दस रहे सीगे, असीं चाहुंदे आ कि साडे दर्शकां नूं उह वी तुसीं दस्सो। जिहड़ी मानयोग सुप्रीम कोर्ट दे विच एक लॉ दा स्टूडेंट आ जिन्हें पटीशन पाई सी कि भी ये लोगों इतने सुविधा नहीं हैगी, लोगों रास्ते खुलने चाहिए आ, ये बैठा अंदोलन इस अंदोलन के अगेंस्ट पाई। दूजे पासे सरकार नू सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस किया तो उन्हों का अटॉर्नी जनरल पेश होया, तो दूजे पासे जिहड़ा वो स्टूडेंट आ जिहड़ा अपने आप नूं कहिंदा मैं लॉ दा स्टूडेंट हाँ, उन्हां वल्लों जिहड़े वकील साहब पेश होए ने वो हरीश सालवे ने। इत्थे अपने बहुते किसान वीरां नूं ये नहीं पता भी हरीश सालवे कौन। हरीश सालवे एक बहुत ही बड़े ते अपने मैं ये कि जे कह देवां कि इंडिया का नंबर वन वकील ने, पहले जे तीन चार वकीलों का नाम गणोगे ना सुप्रीम कोर्ट के उहदे च हरीश सालवे साहब आउंदे। सानू याद होना UNO दे विच उह जिहड़ा कुलभूषण का केस आ, हरीश सालवे UNO च भारत सरकार वल्लों उत्थे केस लड़न लई गए सी, एक रुपया इन्हां ने फीस लई सी सरकार तों क्योंकि देश की गल सी, उत्थे केस लड़िया सी। ठीक है जी, जिस तरह अडानी हो गया, रिलायंस हो गया, बड़े बड़िया जिन्हें भी कोपरेट घराने भी अपने केसा के बड़े बड़े वकील करते हैं जिन्हों चक हरीश सालवे साहब भी ने। सो मैं नहीं समझता भी एक स्टूडेंट इस इतने बड़े वकील नूं कर सकता तो इतने बड़े वकील की फीस भी दे सकता, सरकार की ही चाल है। और सरकार की कह लो, हो सकता कोपरेट घराने ने कह दो जिन्हें गेस्ट धरना लग्या हुआ भी एक ही आया, सरकार तो एक ही ने भी दोनों पास एक ही एक तरफा ही मैच है। सो किसान तो इस गल के हजे पार्ट बने ही नहीं गए, वह तो उन्होंने तो कोर्ट च गए ही नहीं गए। ठीक है ना गल जी। सो यह आ भी ये मैं लगता कि भी सरकार की चाल है कि सुप्रीम कोर्ट में भी किसी ना किसी तरीके असी यूज़ कर जाइए। आप देखते रहे हैं पहला भी, ये कोई पहला मामला नहीं, जे कोई यूज़ हों हैरानीजनक भी कोई गल नहीं होगी क्योंकि पहला भी सुप्रीम कोर्ट में अपने निजी मुफादा के लिए सरकार वरतती।
बिल्कुल जी बिल्कुल। तो क्योंकि जोड़ा बंदा हूँ इस अंदोलन में जे उन्हों की मन सही है कि फेल करना, उन्होंने सारे तरह के हथ कंडे वरतने, उन्होंने इतने अफवाह उड़ाई, हुलरबाजी की भी बंदा कोशिश करता। जिस तरह हूँ देखो हरियाणा के एस वाई एल का इन्होंने एक नवा गुशुफा छड़ता, हूँ एस वाई एल की कही गल सी इतने एस वाई एल का जो बननी होगी कोई नहीं बननी होगी वह बाद गल्ला नहीं लोगों को आपस के तोड़न की कोशिश की जा रही है जोड़े हरियाणा के पंजाब के लोग आपस इकट्ठे हुए हैं। बिल्कुल जी बिल्कुल, क्योंकि मैं तो आप देखो मेरी 53-54 साल उम्र हो गई है, मैं नहीं कदे देखा कि पंजाब के हरियाणा के बंदे किसी एक मुद्दे से इन्ने भरा कोई दुध लिया रहा कोई लस्सियाँ लिया रहा कोई चा चढ़िया पाया उन्होंने भी साढ़े पंजाब का किसान भरा आया भी एक एक जान एक जिंद हो गया जिम्मे दो भरा कट्ठे किसी लिए लड़ते हैं भी मतलब वीरा जी तेरे तो मुसीबत पैगी मैं भी तेरे नाल हाँ। सो उदा का यह माहौल बनया हुआ। सो ये सरकारों शायद नहीं हजम हो रही गल भी इन्होंने किमें ना किमें पानी के मुद्दे की लड़ा दीए या कोई होर मुद्दे लड़ा दी का भी जो गलबात बंद पई सी पिछले 8 दिसंबर तो आखिरी मीटिंग हुई अमित शाह के उस बाद कोई मीटिंग नहीं हुई तो हूँ मीटिंग का भी दौर दोबारा तो शुरू हो जा रहा हूँ जी मीटिंग हो जा रही है किसानों की केंद्र के नाल केंद्र के वलों सद्दा दिता गया किसानों ने वो मंजूर कर लिया तो मीटिंग हो जा रही है तुम्हें लगता कि हूँ मीटिंग सार्थक नतीजे निकल सकते मीटिंग चलो मीटिंग करने से कोई हर्ज नहीं मीटिंग कर लेनी चाहिए पर मैनू नहीं लगता कि मीटिंग से कोई सार्थ मसला हल होगा क्योंकि मसला हल तो देखो जी मोदी साहब देश के प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी उन्होंने सरकार उन्होंने बहुत सहमति उन्होंने मिनिस्टर उन्होंने ने एक फोन करे कैबिनेट की मीटिंग आजगी जनरल इजलास सद सकते ठीक है जी गल। सो इस करके वो तो किसी मीटिंग की लड़ नहीं कुछ की लड़ नहीं डिमांड सारे किसानों की उन्होंने पता सारे हिंदुस्तान का किसान डिमांड मंगता भी तिने जे कानून ने वापस ले जाए तो वह तो सरकार एक दिन कर सकती जो करना हो जो मीटिंग करने की लड़ है। सो ये मीटिंग तक आई वॉश की मीटिंग कर रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं हो रहे हैं। सो मैनू क्योंकि ज ये तो देखो जिन्ना चर मोदी साहब के कहते होंगे पाड़े च गेम उन्होंने किक मारनी है भी सीधी मारनी है कि पुट्ठी मारनी है। सो उन्होंने जिस तरीके जिधर मारन उधर जानी है। सो इस करके किसान अपनी गलते दृढ़ इरादे ना बैठे ने जे वो पुट्ठी कक्क भी मारते हैं तो भी नहीं इतों हिलन वाले ठीक है नहीं गल हक च मारनगे तो उन्होंने धन्यवाद करके आपके घर में चले जाएंगे। सो ये तो उन्होंने हाथ च भी उन्होंने आपके किसान जरा अन्नदाता आप कहने जिन्हें देश के अनाज के खजाने भरते कितने असी कहते भी इंडिया भुखा मरता बाहरों कणक मंगा अज इंडिया के सरपलस होया पाया अनाज तो उन्होंने हक च बोलना करना कि उन्होंने विरोध करना यह तो मोदी साहब के हाथ से गलबात कर ली। धन्यवाद। थैंक यू जी। धन्यवाद। तो यह सन गुरसंदीप सिंह गरेवाल बाबा जसदीप सिंह जी जिहड़े पिछले लंबे समय तो इत्थे किसानां दे लई सेवा निभा रहे ने तां हुण भी इन्हां दे वल्लों यही गल कही जा रही है कि जिन्ना टाइम यह अंदोलन चलेगा उन्ना टाइम यह सेवा जारी रहेगी। कैमरामैन गुरदीप दे नाल सुखविंदर सिद्धू रोजाना लोकनाथ टीवी सिंघू बार्डर।